का छोड़ के घने जंगलों में मेडिकल कैंप करने हम लोग आए हैं। जो चारों तरफ पूरे जंगल से घिरा हुआ है, दूर दूर तक कहीं भी कोई भी नहीं, सिर्फ हम और हमारे 2 टीम। सांपों का बसेरा। जंगली जानवरों का भी डर, फिर भी हम लोग चले जा रहे हैं।